तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Realme 14X 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं एक सेटिंग मैंने ओपन किया मोनो ऑडियो। ये आपके Realme 14X 5G फ़ोन में होता है। इसको करने के बाद आपका फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। और ऐसे दो और इम्पोर्टेंट सेटिंग बताऊँगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ मिलेगा। इस सेटिंग को करते ही आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। या तो आपके स्पीकर से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा है या आपका स्पीकर फट गया होगा तब भी ठीक हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद अब आपको आना है अपने फ़ोन के सेटिंग में। तो चलिए सेटिंग में आ जाते हैं। तो पहला सेटिंग आपको आना है यहाँ पर साउंड एंड वाइब्रेशन में। यहाँ पर आपको मीडिया को फुल कर लेना। बहुत में इसी से आवाज़ कम हो जाता है, बहुत लोगों को पता नहीं चलता। तो मीडिया को फुल करने के बाद आपको सर्च में आना है। यहाँ पर सर्च करना है मोनो ऑडियो। यह सेटिंग बहुत इंपॉर्टेंट होता है। मोनो ऑडियो बगल में स्क्रीन पर देख सकते हैं कैसे लिखा जाता है। अब आपको यहाँ पर मोनो ऑडियो दिखाई देगा या बंद होगा तो इसको ऑन कर लेना। इसको ऑन करने से आपका Realme 14X 5G का वॉल्यूम बहुत इन्हेंस हो जाता है, बहुत बूस्ट हो जाता है। तो इसको करने के बाद आपका आवाज़ भी ठीक हो जाएगा। अब सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग बताता हूँ। तो यहाँ पर आपको सर्च में लिखना है डेवलपर ऑप्शन। तो चलिए डेवलपर ऑप्शन लिख देते हैं। अब आपको इस पर क्लिक करना है। तो यदि आपको डेवलपर ऑप्शन नहीं इनेबल करने आता है तो अबाउट डिवाइस में जाके वर्जन पर जाने के बाद बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे, डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। अब आपको नीचे आना है। सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर इनेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम करके सेटिंग दिखाई देगा। यह सेटिंग आपको ऑन कर देना है। इसको ऑन करते ही आपका स्पीकर फटा हो चाहे आपका स्पीकर से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, सब कुछ ठीक हो जाएगा। आपका साउंड बहुत ही फास्ट हो जाएगा। तो दोस्तों यही आपको तीनों सेटिंग करना है। तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करेगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।